अनवांटेड नॉइज़ फ्रॉम योर एमटीबी। आप एक बाइसाइकिल या एमटीबी यूज़र है, तो आप जब एमटीबी को राइड पे ले जाते हो तो राइड के समय देखा जाता है कि उस राइड करते समय उस एमटीबी या बाइसाइकिल से काफ़ी सारे मतलब कुछ जगह उससे नॉइज़ प्रोड्यूस हो रहा है। मतलब एक आवाज़ आ रही है, कट कट से आवाज़ आती है, क्लिकिंग का नॉइज़ होती है। जब आप पैडल को हार्ड प्रेशर में पैडल करते हैं तो क्लिकिंग का, क्रिकिंग का कट कट से नॉइज़ आती है। हैंडल को जब टर्न करते हैं लेफ्ट राइट तो वहाँ से क्रिकिंग का नॉइज़ आता है। तो काफ़ी सारे ऐसे नॉइज़ होती है, लेकिन एक्चुअली जो 90% लोगों को ये नॉइज़ के बारे में पता नहीं रहता कि एक्चुअल जो नॉइज़ है एक्चुअल कहाँ से प्रोड्यूस हो रहा है। सो मैंने आज इस टॉपिक के बारे में बात करने वाला है ताकि आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। और मैंने इसे 4 ऐसे मतलब पॉइंट निकाला है जहाँ से आपको पता चल जाएगा कि एक्चुअल नॉइज़ जो है कहाँ से प्रोड्यूस हो रहा है और कहाँ से सॉल्व करना है आपको, ठीक है। सो पहले हम पॉइंट के बारे में बात करते हैं, उसके बाद हम एक एक पॉइंट में डिटेलिंग में जाएंगे। प्रॉब्लम नंबर 1 जो कि है बॉटम ब्रैकेट क्रैकिंग प्रॉब्लम। प्रॉब्लम नंबर 2 हेडसेट प्रॉब्लम। बाइक का जो मतलब कॉकपिट होता है, बाइसाइकिल का जो कॉकपिट होता है वहाँ से हेडसेट रहता है, जहाँ से हैंडल लेफ्ट राइट टर्न होता है तो उस जगह को हेडसेट बोलते हैं, तो वहाँ से भी क्रैकिंग का नॉइज़ प्रोड्यूस हो सकती है। प्रॉब्लम नंबर 3 जो कि है रियर हब, मतलब जहाँ पे आपका जो पीछे का जो गियर होता है, जो गियर सिस्टम, जो कैसेट सिस्टम या फ्रीव्हील सिस्टम अटैच रहता है तो उसको जो हब होता है उस हब से भी नॉइज़ का प्रॉब्लम प्रोड्यूस हो सकती है। और प्रॉब्लम नंबर 4 जो है पैडलिंग प्रॉब्लम, मतलब पैडलिंग जो लूज़ रहता है पैडल वगैरह सब कुछ, उस क्रैंक आर्म के साथ पैडल अटैच रहता है तो उस क्रैंक आर्म का जो बोल्ट होता है वो ठीक से टाइट नहीं रहता है, तो वहाँ से भी क्रैकिंग का नॉइज़ आ सकती है। सो अभी हम डिटेलिंग में थोड़ा सा बात करेंगे। सो फर्स्ट जो प्रॉब्लम होती है वो तो बॉटम ब्रैकेट क्रैकिंग का प्रॉब्लम। वो क्यों होता है एक्चुअली? बाइसाइकिल में जो बॉटम ब्रैकेट होता है सो उस बॉटम ब्रैकेट का टाइट करने का एक स्पेसिफिक टॉर्क होता है जो कि 45 Nm की आसपास होती है, 45 न्यूटन मीटर। सो उस टॉर्क से आप अगर थोड़ा सा भी कम टाइट किया, मतलब थोड़ा सा भी लूज रहेगा तो वहाँ से क्रैकिंग का नॉइज़ प्रोड्यूस होगा। मतलब आपको ज़रा भी अंदर नहीं चलेगा, मतलब आप हाथ से हिला के आपको मतलब आप समझ नहीं सकते। मतलब आप टाइट करने के बाद आप बॉटम ब्रैकेट का जो सेल है, स्पिंडल है, आप हाथ से मतलब हिला के आप देख रहे हैं मतलब टाइट हो गया कि लूज़ हो गया, आपको पता भी नहीं चलेगा। क्योंकि पैडलिंग जब करते हैं तो राइडिंग के टाइम जो पैडल होते हैं तो पैडल के प्रेशर बहुत ज़्यादा पड़ती है, तो वहाँ से मतलब थोड़ा सा भी लिटिल बिट लूज़ रहेगा ना तो वहाँ से क्रैकिंग का नॉइज़ आएगा, मतलब कट कट से नॉइज़ आएगा, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो फर्स्ट यहाँ से जो नॉइज़ मतलब 90% जो नॉइज़ आती है बॉटम ब्रैकेट से ही आती है। अगर आपके साइकिल से ऐसा नॉइज़, क्रैकिंग का नॉइज़ प्रोड्यूस हो रहा है तो आप तुरंत ही बॉटम ब्रैकेट जो है उसको टाइट कर लीजिए अच्छे से। अगर आप इसको अपने घर में आप खुद ही टाइट करना चाहते हैं तो आप वीडियो पे देख सकते हैं। और मेरा एक बॉटम ब्रैकेट सर्विस का एक वीडियो है, तो आप वहाँ पे जाके चैनल में जाके चेकआउट कीजिएगा तो आपको वहाँ से और भी डिटेलिंग मिल जाएगा। फिर भी मैं यहाँ पे बता देता हूँ कि बॉटम ब्रैकेट टाइट कैसे करते हैं। आप जैसे वीडियो पे देख सकते हैं कि ड्राइव साइड जो है, तो ड्राइव साइड में टाइट करने के लिए आपको एंटी क्लॉकवाइज दिशा में घुमाना पड़ेगा, टाइट करना पड़ेगा, तब जाके टाइट होगा। और जो नॉन ड्राइव साइड है मतलब लेफ्ट साइड जो है वो आपको टाइट करने के लिए आपको क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसके मतलब बॉटम ब्रैकेट का जो ड्राइव साइड है वो उल्टा टाइट होता है और खोलने के समय भी उल्टा होता है। और अगर आपके मतलब जहाँ से आप बाइसाइकिल परचेस किए थे तो आप अगर वहाँ से सर्विस करना चाहते हैं तो आप वहाँ पे ले जाएंगे तो उन लोगों आपको टाइट करके दे देगा। प्रॉब्लम नंबर 2 पे चलते हैं जो कि हेडसेट क्रैकिंग की प्रॉब्लम। मतलब हेडसेट जो होता है, मतलब जो हैंडल बार होते हैं, हैंडल बार के जो मिडिल में जो पॉइंट होते हैं उस जहाँ पे जो बियरिंग वगैरह सब कुछ अंदर रहता है सिस्टम में, तो उस जगह को हम हेडसेट बोलते हैं जो कि कॉकपिट के ऊपर रहते हैं। तो अब कभी कभी बार क्या होता है कि जब राइड के टाइम में हैंडल बार को जब आप टर्न करते हैं लेफ्ट राइट या नॉर्मली जो छोटे मोटे टर्न होते हैं तो वहाँ से क्या होता है कि जब टर्न करते समय उस हेडसेट से क्रैकिंग का नॉइज़ हो सकती है। मतलब आपको ठीक से पता नहीं चलता, काफ़ी सारे लोगों को पता नहीं कि हैंडल टर्न करते समय लेफ्ट टर्न कर रहे हैं या राइट में टर्न कर रहे हैं तो उस समय नॉइज़, क्रैकिंग का नॉइज़ आती है, ठीक है। मतलब क्लिक क्लिक टाइप का नॉइज़ आता है या क्रैकिंग का नॉइज़ आती है। तो उस क्रैकिंग का नॉइज़ ठीक से पता नहीं कि कहाँ से आती है, तो एक्चुअली हेडसेट का जो बियरिंग होता है वहाँ से आती है। सो ये जो हेडसेट का प्रॉब्लम है आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए एक्चुअली हेडसेट जो है इसके अंदर जो बियरिंग सिस्टम होता है तो इसे सर्विस करवाना ज़रूरी होता है। मतलब 3-4 महीने या 6 महीने में एक बार सर्विस करवाना ज़रूरी होता है। और इसे वेदर के जो हिसाब, मतलब मान लीजिए कि आप ड्राई वेदर में राइड करते हैं, मतलब आप बारिश वगैरह में खूब बहुत ही कम जाते हैं, तो आप इसे 4-5 महीने में एक बार हेडसेट का जो बियरिंग है उसको सर्विस कीजिए। अगर आप एक वेट वेदर में राइड करते हैं, मतलब बारिश के मौसम में ज़्यादा राइड करते हैं, मतलब तो उसके हिसाब से मतलब 2-3 महीने में एक बार आपको हेडसेट का जो बियरिंग है उसको ग्रीस करना ज़रूरी होता है, ठीक है। अगर इसके टॉपिक में वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल में ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है हेडसेट के टॉपिक में, तो चैनल में जाके आप चेकआउट कीजिए तो वहाँ से आपको वीडियो मिल जाएगा।
हेडसेट से क्रैकिंग का प्रॉब्लम और भी आ सकती है, मतलब जैसे मेरे साथ एक बार हुआ था, क्योंकि मैंने इस हेडसेट को सर्विस किया था, रिग्रीस किया था, फिर भी उसके मतलब सर्विस करने के बाद भी क्रैकिंग का प्रॉब्लम हो रहा था, कॉन्टीन्यूसली हो रहा था। तो इसका एक सिंपल सा सॉल्यूशन है जो मैंने पहले मुझे नहीं पता था, तो मैंने बहुत सारे मतलब वीडियो वगैरह सब कुछ रिसर्च करके, गूगल सर्च करके, सब कुछ करके मैंने निकाला है। तो देखिए काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं कि हेडसेट का जो मेन कैप होता है, एकदम ऊपर में जो कैप रहता है, तो उस कैप को क्या करते हैं बहुत ज़्यादा मतलब ज़रूरत से ज़्यादा टाइट कर देते हैं। इसकी वजह से वहाँ से बहुत ज़्यादा मतलब नॉइज़ प्रोड्यूस होता है, क्रैकिंग का नॉइज़ हो सकती है। आपको एक स्पेसिफिक टॉर्क से टाइट करना है, ज़्यादा टाइट नहीं करना है और एकदम लूज़ भी नहीं करना है। आपको देखना है कि ये जो स्पेसर है, हेडसेट जो स्पेसर है, स्पेसर आप हाथ से नॉर्मली आप घुमाएंगे तो नॉर्मली जब आप रोटेट करने की कोशिश करेंगे तो ये रोटेट नहीं होगा। अगर आप ज़ोर से एकदम रोटेट करेंगे तो थोड़ा सा रोटेट होगा, मतलब हल्का हल्का सा रोटेट होगा, तो ये ठीक है। अगर आप हाथ से रोटेट कर रहे हैं, इजीली रोटेट हो रहा है, तो हेडसेट कैप जो है लूज़ है। अगर आप जोर से भी रोटेट करने की कोशिश कर रहा है फिर भी रोटेट नहीं हो रहा है, तो वो बहुत ज़्यादा टाइट है। तो आपको ज़्यादा टाइट और ज़्यादा लूज़ भी नहीं रखना है, मतलब मीडियम एक टाइट रखना है, ताकि ये नॉइज़ जो है एकदम टोटली चला जाएगा। प्रॉब्लम नंबर 3 जो कि है रियर हब क्रैकिंग का प्रॉब्लम, नॉइज़ का प्रॉब्लम। ये प्रॉब्लम जो है बहुत ही कम है, मतलब बहुत ही रेयर है। एक्चुअली ये जो प्रॉब्लम है आपको मान लीजिए कि 20% आसपास आती है ये प्रॉब्लम। एक्चुअली ये जो प्रॉब्लम है कैसेट सिस्टम जितना भी MTB है वहाँ से प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है, और फ्री व्हील सिस्टम जितना भी MTB होता है उसमें थोड़ा बहुत प्रॉब्लम कम होती है, नॉइज़ कम होती है। एक्चुअली क्या होता है कि जो कैसेट सिस्टम जो MTB होता है उसमें जो हब होता है, फ्री हब होता है, तो फ्री हब का बॉडी जो होता है उसके ऊपर छोटे छोटे ग्रुप बना रहता है, तो उस ग्रुप में जो कैसेट होता है वो फिट होता है, और फिट ऊपर से जो लॉक रिंग होता है लॉक रिंग टाइट किया जाता है। तो ऐसा होता है सिस्टम। सो यहाँ पे 2 टाइप का प्रॉब्लम हो सकती है। फर्स्ट प्रॉब्लम जो है हो सकता है कि आपका जो कैसेट है वो लूज़ है, मतलब उसका जो लॉक रिंग है थोड़ा बहुत लूज़ हो गया है, तो कैसेट लूज़ होने की वजह से वहाँ से क्रैकिंग का नॉइज़ हो सकती है जब आप हार्ड पेडलिंग करते हैं, पेडल में प्रेशर करते हैं। और दूसरा जो प्रॉब्लम होती है वो है कि आपका जो कैसेट जहाँ पे फिट होता है, मतलब फ्री हब बॉडी का जो ग्रुप होता है, अगर वो ग्रुप जो है थोड़ा सा भी डैमेज हो गया है, तो डैमेज होने की वजह से कैसेट ठीक से फिट नहीं रहता है, तो उसकी वजह से भी क्रैकिंग का नॉइज़ हो सकती है। और ये जो प्रॉब्लम है एक्चुअली प्रॉब्लम कहाँ से आती है, देखिए अब अगर अपना बाइसाइकिल में व्हीली वगैरह प्रैक्टिस करते हैं तो व्हीली वगैरह करने से क्या होता है कि पैडल के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ती है, इसकी वजह से रियर हब जो है वहाँ पे भी प्रेशर पड़ता है, इसकी वजह से रियर हब का जो ग्रुप है वो डैमेज हो जाती है। डैमेज होने की वजह से वो सिस्टम जो है मतलब गड़बड़ हो जाती है, कैसेट ठीक से फिट से बैठता नहीं है, तो यहाँ से क्रैकिंग का नॉइज़ प्रोड्यूस हो सकती है। तो अगर आप व्हीली वगैरह प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो मेरा जो ओपिनियन है तो आप एक पुराना बाइसाइकिल परचेस कर सकते हैं, मतलब सेकेंड हैंड बाइसाइकिल एकदम सस्ते वाले, तो ख़राब होगा फिर भी चलेगा, तो वहाँ से आप वो परचेस करके आप उसमें व्हीली प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो आप अगर ठीक ठाक सीख जाएंगे तो आप अपना जो नया वाला जो बाइसाइकिल है वहाँ पे आप चला सकते हैं, ठीक है। प्रॉब्लम नंबर 4 जो कि लास्ट प्रॉब्लम है, जो कि है लूज़ पैडल या लूज़ क्रैंक आर्म। सो इससे क्या होता है कि जो बॉटम ब्रैकेट से जैसे कट से नॉइज़ आती है, अगर आपका क्रैंक आर्म भी लूज़ है तो यहाँ से भी कट की नॉइज़ आ सकती है, एक क्लिकिंग का नॉइज़ भी आ सकती है। जो जब आप एक बार पैडल करेंगे तो मतलब हर पैडलिंग में क्लिक करके नॉइज़ आएगा। क्रैकिंग का भी नॉइज़ आ सकती है। अगर आपका पैडल लूज़ है तो पैडल में भी हर पैडलिंग में आपका क्लिक नॉइज़ आएगा या क्रैकिंग का नॉइज़ आ जाएगा। अगर आपके बाइसाइकिल में बॉटम ब्रैकेट के आसपास से क्रैकिंग का नॉइज़ आ रहा है, कट से नॉइज़ आ रहा है, तो आपका पहला फर्स्ट काम जो ये होगा कि आप चेन रिंग या जो सिस्टम है, मतलब क्रैंक सिस्टम है, उसको पूरा खोलिए। खोलने के बाद जो बॉटम ब्रैकेट है उसको पहले अच्छे से टाइट कीजिएगा। टाइट करने के बाद जो क्रैंक बोल्ट है, जब आप क्रैंक आर्म फिटिंग करेंगे तो उस क्रैंक बोल्ट को अच्छे से टाइट करना पड़ेगा, मतलब बहुत ज़्यादा टाइट करना पड़ेगा, तब जाके ये जो क्रैकिंग का सॉल्यूशन है, प्रॉब्लम जो है इस सॉल्यूशन हो जाएगा, मतलब सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। मेरा भी ऐसा प्रॉब्लम हो रहा था, तो मैंने मतलब बॉटम ब्रैकेट को पहले टाइट किया, फिर से दोबारा मतलब क्रैंक को इंस्टॉल किया, फिर क्रैंक बोल्ट जो है उसको अच्छे से टाइट किया, तो तब जाके ये जो क्रैकिंग का नॉइज़ है ये पूरा चला गया, ठीक है। सो ये था 4 प्रॉब्लम मेन, मतलब क्रैकिंग का प्रॉब्लम कहाँ से आ सकती है, और 2-3 प्रॉब्लम जो आती है वो सभी को पता रहता है कि कहाँ से आ रही है। एक होता है डिस्क ब्रेक का नॉइज़, और दूसरा जो आता है गियर केबल का नॉइज़, मतलब आप जब हैंडल को इधर उधर टर्न करते हैं या जब गड्ढे वगैरह में जाते हैं तो गियर केबल से एक नॉइज़ आती है। तो एक्चुअली वो जो गियर केबल है उसके अंदर आप ठीक ठाक से ल्यूबिंग करेंगे तो उसका जो नॉइज़ का जो प्रॉब्लम है वो एक्चुअली मतलब नॉइज़ प्रॉब्लम चला जाएगा, ठीक है, टोटली चला जाएगा। सो यही था हमारा वीडियो आज के लिए, बस इतना ही, और मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, और बुरा लगे तो डिसलाइक भी करना, और किसी क्वेश्चन वगैरह डाउट वगैरह है तो आप कमेंट कीजिएगा, मैं वहाँ पे आंसर देने की कोशिश करूँगा, मैं आंसर देता हूँ सबको।
इस चैनल में 1K सब्सक्राइबर कंप्लीट होने वाला है, और चैनल में नए हैं तो आप जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड थैंक यू एंड गुड डे एवरीबॉडी।